जय श्री राम, जय राम, जय जय राम, जय जय श्या राम। मैं अपनी दिस कीन निहोरा, तिन निज और न लाइब भोरा। 22 पलिए अति अनुराग होही, निरामिस कब हो की कागा। मैंने अपने भरोसे विनती की है, परंतु वे अपने ओर से कभी नहीं चूकेंगे। कौओं को बड़े प्रेम से पालिए, परंतु वे क्या कभी मांस के त्यागी हो सकते हैं। बंदेऊ संत असज्जन चरना, दुख प्रद उभय बीच कछु बरना। विचरत एक प्राण हरि लेहि, मिलत एक दुख दारुण देहि। अब मैं संत और असंत दोनों के चरणों की वंदना करता हूँ। दोनों ही दुख देने वाले हैं, परंतु उनमें कुछ अंतर कहा गया है। वह अंतर यह है कि एक संत तो बिछुड़ते समय प्राण हर लेते हैं और दूसरे असंत मिलते हैं तब दारुण दुख देते हैं। अर्थात संतों का बिछड़ना मरने के समान दुखदायी होता है और असंतोष का मिलन। उपजहि एक संग जग माही, जलज जोक जिमि गुण बिलगाही। सुधा सुरा सम साधु असाधु, जनक एक जग जलधि अगाधु। दोनों संत और असंत जगत में एक साथ पैदा होते हैं, पर एक साथ पैदा होने वाले कमल और जोंक की तरह उनके गुण अलग अलग होते हैं। कमल दर्शन और स्पर्श से सुख देता है, किंतु जोंक स्पर्श शरीर का स्पर्श पाते ही रक्त चूसने लगता है। साधु अमृत के समान मृत्यु रूपी संसार से उबारने वाला और असाधु मदिरा के समान मोह प्रमाद जड़ता उत्पन्न करने वाला है। दोनों का उत्पन्न करने वाला जगत रूपी अगाध समुद्र एक ही है। शास्त्रों में समुद्र मंथन से ही अमृत और मदिरा दोनों की उत्पत्ति बताई गई है। भले अनभल निज निज कर तूती, लहत सुजस अपलोक विभूति। सुधा सुधा कर सुर सर साधु, गरल अनल कलिमल पर सर ब्यादो। गुण अब गुण जानत सब कोई, जो जहि भावनी किते सोई। भले और बुरे अपनी अपनी करनी के अनुसार सुंदर यश और अपयश की संपत्ति पाते हैं। अमृत, चंद्रमा, गंगा जी और साधु एवं विष अग्नि कलयुग के पापों की नदी अर्थात कर्मनाश और हिंसा करने वाला व्याध, इनके गुण अवगुण सब कोई जानते हैं, किंतु जिसे जो पाता है उसे वही अच्छा लगता है। भलो भलाई पेल है, लहे निचाए नीच। साधु सरायों उमरता, गरल सरारों नीच। भला भलाई ही ग्रहण करता है और नीचता को ही ग्रहण करता है। अमृत का सराहना अमर करने में होता है और विष की मारने में। खल यदि अगुण साध गुण गाहा, उभय अपार उदधि अवगाहा। तहि ते कछ गुण दोष बखाने, संग्रह त्याग न बिनु पहचाने। दुष्टों के पापों और अवगुणों की और साधुओं की गुणों की कथाएं दोनों ही अपार और अथाह समुद्र है। इससे
इससे कुछ गुण और दोषों का वर्णन किया गया है, क्योंकि बिना पहचाने उनका ग्रहण या त्याग नहीं हो सकता। भलों पोच सब विधि उपजाए, गण गुण दोष वेद बिल गाए। कहें वेद इतिहास पुराना, विधि प्रपंच गुण अब गुण साना। भले बुरे सभी ब्रह्मा के पैदा किए हुए पर गुण और दोषों की विचार कर वेदों ने उनके अलग अलग कर दिया। वेद इतिहास और पुराण कहते हैं कि ब्रह्मा की यह सृष्टि गुण अवगुण से सनी हुई है। दुख सुख पाप पुण्य दिन राति, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देव ऊंची अरु नीची, अमय संजीवनो मार नीची। माया ब्रह्मा जीव जगदीशा, लक्ष्य लक्ष्य रंकी अवनीसा। काशी मगसुर सरि कमनासा, मरु मारब मही देव गवासा। सरय नरक अनुराग विरागा, निगमागम गुण दोष विभागा। दुख सुख पाप पुण्य दिन रात, साधु असाधु सुजाति कुजाति। दानव देवता ऊंच नीच, अमृत विष सुजीवन सुंदर जीवन। मृत्यु माया ब्रह्म जीव ईश्वर। संपत्ति दरिद्रा रंक राजा। काशी मगध गंगा कर्मनाशा। मारवाड़ मालवा ब्राह्मण कसाई। स्वर्ग नरक अनुराग वैश्य। ये सभी पदार्थ ब्रह्मा की सृष्टि में है। वेद शास्त्रों ने इनके गुण दोषों का विभाग कर दिया है। जर चेतन गुण दोष में विश्व किन्हीं करतार। संत हंस गुण गहे पे परिहरि बार विकार। विधाता ने इस जड़ चेतन विश्व को गुण दोष में रचा है, किंतु संत रूपी हंस दोष रूपी जल को छोड़कर गुण रूपी दूध को ही ग्रहण करते हैं। अस विवेक जब दे विधाता, तब तज दोष गुणै मनुराता। काल सुभाव करम बरियाई, बेलों प्रकृति बस चुके भलाई। विधाता जब इस प्रकार हंस का सा विवेक देते हैं और दोषों को छोड़कर मन गुण में अनुरक्त होते हैं, काल स्वभाव और कर्म की प्रबलता से भले लोग साधु भी माया के बस में होकर कभी कभी भलाई से चूक जाते हैं। सो सुधारी हर जन जिम लेहि, दलि दुख दोष विमल जसु देहि। खलौं करें बल पाई ससंगो, मिटै ना मलिन स्वभाव अभंगो। भगवान के भक्त जैसे उस चूक को सुधार लेते हैं और दुख दोषों को मिटाकर निर्मल यश देते हैं, वैसे दुष्ट भी कभी कभी उत्तम संग पाकर भलाई करते हैं, परंतु उनका कभी भंग न होने वाला मलिन स्वभाव नहीं मिटता। निज कबित कहीं लाग ननी का, सरस हो अथवा अति फीका। जे नर बनति सुनत हर्षाई, ते बर पुरुष बहुत जग नाही। रसीले हो अत्यंत फीकी अपनी कविता किसी अच्छी नहीं लगती, किंतु जो दूसरे की रचना को सुनकर हर्षित होते हैं, ऐसे उत्तम पुरुष जगत में बहुत नहीं हैं। जग बहु नर सर सरि सम भाई, जे निज बाजी बढ़ई जल पाई। सज्जन सकृत सिंधु सम कोई, देख पूर विधि बाढ़ई जोई। हे भाई, जगत में तालाब और नदियों के समान मनुष्य ही बहुत अधिक हैं,
जो जल पाकर अपने ही बाढ़ से बढ़ते हैं, अर्थात अपने ही उन्नति से प्रसन्न होते हैं। समुद्र सा तो कोई एक बिरला ही सज्जन होता है जो चंद्रमा को पूर्ण देखकर दूसरों को उत्कर्ष देखकर उमर पड़ता है। भाग छोटे अभिलाषो बढ़ करो एक विश्वास, पहे सुख श्रेणु सृजन सुजन सब खल करी है उपहास। मेरा भाग्य छोटा है और इच्छा बहुत बड़ी है, परंतु मुझे एक विश्वास है कि मेरे सुनकर सज्जन सभी सुख पावेंगे और दुष्ट सब हंसेंगे और दुष्ट सब हंसी उड़ावेंगे। कल परिहास होई हित मोड़ा, काक कहें कल कंठ कठोरा। हंसी है बकबा दादुर चत कहें, हंसी है मलिन खल विमल बत कहें। किंतु दुष्टों के हंसने से मेरा हित ही होगा। मधुर कंठ वाली कोयल को कोए तो कठोर ही कहा करते हैं, जैसे बगुले हंस को और मेढक पपीहे को हंसते हैं, वैसे ही मलिन मन वाले दुष्ट निर्मल वाणी को हंसते हैं। कबीत रसिक ना राम पद ने हो, तिन्ने कहा सुखद हास रसिए हो। भाषा बनित भोरी मति मोड़ी, हंस बेजोग हंसे नहीं खोड़ी। जो ना तो कविता के रसिक हैं और ना जिनका श्री रामचंद्र जी के चरणों में प्रेम है, उनके लिए भी यह कविता सुखद हास्य रस का काम देगी। प्रथम तो यह भाषा की रचना है, दूसरी मेरी बुद्धि भोली है, इसमें यह हंसने योग्य है, हंसने में उन्हें कोई दोष नहीं। प्रभु पद प्रीत ना समुझई नोई की, तीन कथा सुन लागई फीकी। हरिहर पद रति पति ना कुतर की, तीन कहो मथुर कथा रघुवर की। तीन कहो मधुर कथा रघुबर की। जिन्हें ना तो प्रभु के चरणों में प्रेम है और ना अच्छी समझ ही है, उनकी यह कथा सुनने में फीकी लगेगी। जिनकी श्रीहरि भगवान विष्णु और श्रीहर भगवान शिव के चरणों में ये प्रीति है और जिनकी बुद्धि कुतर्क करने वाली नहीं है, वे श्रीहरि हर में भेद की या ऊंच नीच की कल्पना नहीं करते। उन्हें श्री रघुनाथ जी की यह कथा मीठी लगेगी। राम भगत भूषित जिय जानी, सुनी है सुजन सराय सुबानी। कभी ना होय नहीं बचन प्रवीणु, मकल कला सब विदीनु। सज्जनगण इस कथा को अपने जी में श्री राम जी की भक्ति से भूषित जानकर सुंदर वाणी से सराहना करते हुए सुनेंगे। मैं ना तो कवि हूँ, ना वाक्य रचना में ही कुशल हूँ। मैं तो सब कलाओं में तथा सब विद्याओं से रहित हूँ। आखर अलख अलंकृत नाना, छंद प्रबंध अनेक विधाना। भाव भेद रस भेद अपारा, कवित दोष गिन विविध प्रकारा। नाना प्रकार के अक्षर, अर्थ और अलंकार, अनेक प्रकार की छंद रचना, भावों और रसों की अपार भेद और कविता के भांति भांति के गुण दोष होते हैं। कविता विवेक एक नहीं मोड़े, कवित विवेक एक नहीं मोड़े, सत्य कहो लिख कागज कोड़े। इनमें काव्य संबंधी एक भी बात ज्ञान मुझ में नहीं है। यह मैं कोरे कागज पर लिखकर शपथ पूर्वक सत्य सत्य कहता हूँ। बनीत मोड़ सब गुण रहित, विश्व विदित गुण एक। सो विचार सुनी है सुमति, जिनके विमल विवेक। मेरी रचना सब गुणों से रहित है, इसमें बस जगत प्रसिद्धि एक गुण है। उसे विचार कर अच्छी बुद्धि वाले पुरुष
जिनके निर्मल ज्ञान है इसको सुनेंगे। एहि महु रघुपति नाम उदारा, अति पावन पुराण श्रुत सारा। मंगल भवनी अमंगल हारी, उमा सहित जय जपत पुरारी। इसमें श्री रघुनाथ जी का उदार नाम है जो अत्यंत पवित्र है, वेद पुराण का सार है, कल्याण का भवन है और अमंगल को हरने वाला है, जिसे पार्वती जी सहित भगवान शिव जी सदा जपा करते हैं। विनित विचित्र सुख विकृत जोऊ, राम नाम बिन सोह न सोऊ। विदु बदनी सब भांति सवारी, मोहिना बसन बिना बर नारी। जो अच्छे कवि के द्वारा रची हुई बड़ी अनूठी कविता है, वह भी राम नाम के बिना शोभा नहीं पाती। जैसे चंद्रमा के समान मुख वाली सुंदर स्त्री और स्त्री सब प्रकार से सुसज्जित होने पर भी वस्त्र के बिना शोभा नहीं देती। सब गुण रहित कवि कृत बानी, राम नाम जसि अंकित जानी। सादर कहे सुने बुद्धताही, मधुकर सरिस संत गुण गाही। इसके विपरीत कुकवि की रची हुई इस गुणों से रहित कविता को भी राम के नाम एवं यश में अंकित जानकर बुद्धिमान लोग आदर पूर्वक कहते हैं और सुनते हैं, क्योंकि संत जन भौरे की भांति गुण ही को ग्रहण करने वाले होते हैं। यद्यपि कबित रस एकौ नाही, राम प्रताप प्रगट यही माही। सोई बरोस मोरे मनियाबा, केहि ना सुसंग बड़पन पावा। यद्यपि मेरे इस रचना में कविता का एक भी रस नहीं है, तथापि इसमें श्री राम जी का प्रताप प्रकट है। मेरे मन में यही एक भरोसा है कि भले संग से भला किसने बड़प्पन नहीं पाया। जय श्री राम, जय जय श्री राम।